উনিশশো সালে নেহেরু কাপে জাতীয় দলের জার্সিতে নিজের অভিষেক ম্যাচে উজবেকিস্তানের বিরুদ্ধে দুরন্ত গোল করেছিলেন বাইচুং ভুটিয়া ভারত উজবেকিস্তানকে হারায় এক শূন্য গোলে আর ঠিক তার তিরিশ বছর পরে সেই বাইচুং ভুটিয়া নিজের বাড়িতে বসে দেখছেন একসময় যাদের বিরুদ্ধে অবলীলায় গোল করতেন বাইচুং তারাই এবার বিশ্বকাপ খেলবে আর সেখানে আমরা বিশ্ব র্যাঙ্কিং একশো সাতাশ তাই আমরা ভারতীয় ফুটবলের পোস্টার বয়কে সোজাসুজি জিজ্ঞাসা করলাম আমরা কবে খেলব বিশ্বকাপ আর তাতেই বাইচুং কি বলছেন শোনুন हम लोग का सबसे दुख का दुख का कथा कहानी यही है कि हम लोग खाली कागज़ में ही विजन करते रहता है विजन कागज़ में बनाता है विजन 2047 ग्राउंड वर्क में इम्प्लीमेंटेशन में ज़ीरो है तो आई थिंक बहुत ही दुख लगता है बिकॉज और लास्ट तीन चार साल में तो खाली ग्राउंड में परफॉर्मेंस नहीं ऑफ द ग्राउंड विद इन ए आई एफ एफ भी इतना कॉन्ट्रोवर्सी के ऊपर कॉन्ट्रोवर्सी निकला है इतना एलिगेशन करप्शन का एलिगेशन लगा हुआ है प्रेसिडेंट को लास्ट तीन साल में जनरल सेक्रेटरी तीन ठो चेंज हुआ है कोचेस इगोर स्टमक ने इतना क्रिटिसाइज करके फेडरेशन के साथ प्रेजिडेंट को बोल के गया अभी फिर साल में सुनाई दे रहा है कि नया कोच भी छह महीना भी नहीं रुक रहा है वो भी ए आई एफ के साथ खुश काफ़ी चेंजेस आना चाहिए अभी सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है अक्टूबर में इलेक्शन के एक नया बोर्ड आके फुटबॉल को कम्प्लीटली ज़ीरो से रीऑर्गेनाइज़ करना इंपॉर्टेंट है